ਹੈਲੋ एवरीवन, वेलकम टू पीट कलैक्शन। सब ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ और हैप्पी न्यू ईयर। सब ਨੂੰ वाहिगुरु जी सब ते मेहर करे। आज मैं आपको शो करूंगी ग्लव्स और मफलर्स बड़े वाले। ये स्कार्फ में भी आप मतलब स्कार्फ कह लो, मफलर कह लो। पहले मैं आपको ये बाहर से आपको शो करूंगी। जो ग्लव्स की वैरायटी रहेगी बहुत अच्छी रहेगी, बहुत अच्छी रहेगी, प्रीमियम रहेगी। ठीक है, ये लेडीज जेंट्स कोई भी पहन सकता है। अंदर से सारा फ्लीस रहेगा। जैसे अब ओस पड़ रही है तो ये आपका, अब स्कूटी चला रहे हो, बाइक चला रहे हो, तो यहाँ से आपके हाथ जो गीले नहीं होंगे, प्रोटेक्ट करेगा आपको। अंदर से सारा फर फैब्रिक है। और इस साइड ऐसा फैब्रिक रहेगा, फ्लीस वाला फैब्रिक रहेगा। और इस साइड फर वाला फैब्रिक रहेगा सारा। लेडीज जेंट्स इसे कोई भी वियर कर सकता है। इसके बहुत सारे पीसेस थे। पिक्स डालने पे बहुत सारे सेल हो गए हैं। अब जल्दी जल्दी इसका ऑर्डर दे सकते हैं। प्राइस रहेगा 180 ओनली 180 इसका प्राइस रहेगा। इसमें एक ये कलर आएगा ब्लैक, एक ग्रे कलर रहेगा। ठीक है, और ब्लैक में आपको, अब ब्लैक में दो है पीसीस अवेलेबल ग्लव्स के। और ये थोड़ा ब्लू में रहेगा इसका कलर ग्लव्स का। ब्लू, ग्रे, ब्लैक और ब्लू मिल जाएंगे आपको। मैं आपको मफलर या स्कार्फ कह लो शो करूंगी। गरम रहेंगे, इसकी लेंथ अच्छी रहेगी। इसको हेड कवर कर सकते हो, गुरुद्वारे जा रहे हो, मंदिर जा रहे हो, आप इसको पहन सकते हो। इसका स्टफ आपको शो हो रहा होगा। इसकी लेंथ रहेगी इसमें मैं अब आपको प्रिंट शो कर देती हूँ। इसके चेक में, सब चेक में रहेगा। तो इसका प्राइस रहेगा 130 ओनली। सिर्फ 130 में अपना स्कार्फ ऑर्डर करें गरम। आप इसको विंटर, सेमी विंटर में भी यूज कर सकते हो। क्वालिटी वाइज नंबर 1 रहेगा। सेम रहेगा एक और। बहुत अच्छे प्रिंट है। इनका मल्टी कलर में है। ये ब्लू भी आ रहा, ग्रे भी आ रहा, ब्लैक भी आ रहा है, सब आ रहे हैं इसमें। जल्दी जल्दी अपना ऑर्डर बुक करें। बहुत प्यारे प्यारे प्रिंट है, डोंट मिस, जल्दी से बुक करें। प्राइस रहेगा 130 ओनली। 130 में आता क्या है, जल्दी जल्दी बुक करें। ग्लव्स भी और
स्कार्फ भी। थैंक यू।